मेरा नाम आदित्य है एंड मैं जर्मनी में काफ़ी टाइम से रह रहा हूँ, 6 साल हो गए, पर पहली बार इंडियन कॉन्सुलेट आया हूँ क्योंकि अभी मैं रिसेंटली 1 साल पहले यहाँ पर मूव किया था और ये बहुत ही अच्छा मौका है विश्व हिंदी दिवस पे। तो मैंने कुछ तो लिखा है तो मेरी हिंदी उतनी अच्छी नहीं है जितनी बाकी सब ने यहाँ पर पढ़ा एक्चुअली, क्योंकि वो तो बहुत तो थोड़ा सा मिक्स भी है, कुछ ऐसे उर्दू शब्द भी हैं, हिंदी शब्द भी हैं, तो काइंड ऑफ ये शायरी है और ये काइंड ऑफ एक थीम है जब आप किसी को देखते हैं और आपको आपको वो पसंद आते हैं, वहाँ से लेकर कहानी है जब तक आपका दिल टूटता है। तो जब तो यहाँ पे सब हिंदी प्रेमी बैठे हैं तो मुझे लगता है कि सबको 90% लोगों को प्यार हुआ होगा एक बार ज़िंदगी में और फिर दिल भी टूटा होगा। तो मैंने दो दो शेर लिखे थे लेकिन मैं एक एक करता हूँ क्योंकि मैंने बोला कि टाइम कम है। तो पहला टाइम होता है जब आप उन्हें देखते हैं, आपको वो देखकर अच्छे लगते हैं, आप उन्हें देखना चाहते हैं हमेशा, लेकिन जैसे ही वो आपको देखते हैं आप नजरें बचाते हैं उनसे कि वो हमें ना देखे कि हमें देखे। तो सुबह से शाम तक नजरें बचाते उनसे फिरते हैं, सुबह से शाम तक नजरें बचाते उनसे फिरते हैं, मोहब्बत उस हंसी चेहरे को देखो हो ही जाती है, वो जुल्फें और उन जुल्फों के पीछे वो सुर्ख आंखें, शराफत रोकती तो है खिलाफत हो ही जाती है। दूसरा जो मैं दूसरा शेर नहीं पढ़ रहा इसका, दूसरा फेज आता है जब आपको लगता है कि आप ट्राई कर रहे हैं उनको बताने के लिए लेकिन वो समझ नहीं पा रहे, तो आपको तकलीफ होती है, तब आप कहते हैं कि मैं बनता हूं बिखरता हूं तुमसे पर कह नहीं पाता, बनता हूँ बिखरता हूँ तुमसे पर कह नहीं पाता, मैं कहने का समंदर हूँ मगर हमेशा बह नहीं पाता, मैं कहने का समंदर हूँ हमेशा बह नहीं पाता, जो मेरे प्यार को तुम देखकर अनदेखा करती हो, जो मेरे प्यार को तुम देखकर अनदेखा करती हो, मैं कहता तो हूँ कि सब ठीक है पर सह नहीं पाता। तीसरा फेज आता है जब वो समझ जाते हैं फिर आपका मिलना शुरू होता है। तो इसमें है कि यूं तो कुछ रोज में मिलना मिलाना चलता रहता है, मोहब्बत प्यार और ये सब फसाना चलता रहता है, मगर तुम आती हो और जाती हो फिर आती हो तब तक, मगर तुम आती हो जाती हो और फिर आती हो तब तक, तुम मिलने आओगी खुद को मनाना चलता रहता है। फिर अगला पेज आता है जब आप लोग साथ में जब साथ में होते हैं, इस पे दो शेर है ठीक है, मैं सुनाता हूँ पहले। बड़ी कोशिशों के बाद नसीब हुआ है ये, बड़ी कोशिशों के बाद नसीब हुआ है ये, जो मेरे हाथों में दिया है उन्होंने हाथ अपना, अभी जुल्फों में सोया हूँ सोने दो फरिश्तों, अभी जुल्फों में सोया हूँ सोने दो फरिश्तों, कभी और कर लेना तुम हिसाब अपना। इसका एक और है, मुझे वो एक्चुअली वो अच्छा लगा तो मैं वो भी सुना देता हूँ अगर मैं। टपक रही है हर कतरे से मोहब्बत मेरे, टपक रही है हर कतरे से मोहब्बत मेरे, अब घने बादल अगर छाए तो छा जाए, वो रात भीगी सी पर वो हंसी लम्हे, कह दे कोई उस मौत से अब आए तो आ जाए। फिर दिल टूटता है और ये होता है कि फिर आप सोचते हैं पूरा फ्लैशबैक में जाते हैं और सोचते हैं कि क्या क्या हुआ था। तो कंधे को उसके सिर का सहारा बना दिया, कंधे को उसके सिर का सहारा बना दिया, जिधर भी देखा उसने हमने नजारा बना दिया, हम कहते थे यारों से प्यार व्यार कुछ नहीं, हमने ही उसको जान से प्यारा बना दिया, हर पल ही हमने दी हमारी हर खुशी उसको, जालिम जमाने से बचाया हर घड़ी उसको, कश्ती बनाई जब कभी कागज की ही उसने, वो तक न डूबे हमने किनारा बना दिया, इतना दीवानापन भी उसको कम सा लगता था, वो प्यार मुझको उसका एक रहम सा लगता था, वो आती थी जाती थी हमेशा अपनी मर्जी से, और हम थे खुद को और हम थे खुद को नकारा बना दिया। वो एक दिन बोली कि ये कुछ खास तो नहीं, ये तो हर कोई करता है नई बात तो नहीं, हम उसको क्या कहते कि सारी दुनिया को हमने एक उसके लिए दुश्मन हमारा बना दिया, हम चुप थे वो इसको हमारी खामोशी समझी,
इन आंखों में सैलाब था पर वो नहीं समझी, वो जा रही थी दूर और मैं रोक ना पाया, इस वक्त ने अकेला दोबारा बना दिया। दिल अब भी सोचता है कि उसकी खता थी क्या, दिल अब भी सोचता है कि उसकी खता थी क्या, जो की थी हमने मोहब्बत सब बेवजह थी क्या, वो तो शायद हमारे प्यार के खतरे के भी काबिल न थी, पत्थर था वो तो हमने सितारा बना दिया।